अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मामा के शहजादे। गाइस, आप सब कैसे हैं? हमारे चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। ये जो ट्रेन चल रही है ये ताया वो लेकर आए हैं और मेरे पापा सेट कर रहे हैं। मेरा ताया वो मुझसे बहुत प्यार करता है और जब भी अपने बेटे के लिए चीज़ें लेकर आता है साथ मेरे लिए भी लेकर आता है। अब मेरे लिए ट्रेन आई है तो मैं उसके साथ खेल रहा हूँ। मेरे पापा ने सेट करके दी है और वो बहुत ही प्यारी लग रही है। मैं उनके ये काफ़ी लंबी साड़ी है, मैं उनके डब्बे उठा उठा के अपने पापा को दे रहा हूँ और ताकि वो पीछे लगाए। और देखिए बहुत ही प्यारा टॉय है, आपको भी आपके पापा लेकर देते होंगे। मेरे भी पापा भी लेकर देते हैं और मेरे ताया वो भी लेकर देते हैं। मैं मस्ती कर रहा हूँ, खेल रहा हूँ, खुश हो रहा हूँ कि मेरे ताया वो कितनी अच्छी है, मेरे लिए ट्रेन लेकर आई है और मैं इंजॉय कर रहा हूँ अपनी ट्रेन के साथ। बहुत ही खुश हो रहा हूँ, मेरे बाबा ने मुझे सेट करके दिया। मैं खुशी से झूम रहा हूँ कि देखो देखो मेरी ट्रेन आई है। और ये पीछे मेरा घोड़ा है, ये मेरे दादा ने मुझे लेकर दिया था। और पिछले व्लॉग में देखा होगा कि मेरा छोटा भाई उसके ऊपर बैठ के एंजॉय कर रहा था, क्योंकि मेरी जो चीज़ होती है वो मेरी होती है, मैं कम ही यूज़ करने के लिए देता हूँ। ये मेरी जूती है प्यारी सी, ये मेरे नाना वो ने लेकर दी है और मैं एंजॉय कर रहा हूँ अपनी ट्रेन के साथ। अब मैंने अपनी ट्रेन रोक ली है, कभी मैं रख देता हूँ, कभी मैं चलाने लग जाता हूँ। तो आज का हमारा मिनी व्लॉग होप सो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना मत भूलें। एक नए वीडियो के साथ हम मिलते हैं कल। अल्लाह हाफ़िज़।